दोस्तों आज हम आपको बताएंगे रिटेक्स का वायर का क्लिप कैसे लगाते हैं। हमारे पास बहुत से कस्टमर आते हैं जिसको ये जो वायर की क्लिप आती है वो लगाने नहीं आती। तो आइए आज हम आपको बताएंगे क्लिप कैसे लगाते हैं। लो, इसको मैंने ऐसे कट कर लेते हैं कटर की मदद से। जैसे छीन लिया और ये जो वायर आते हैं ना, इसको ऐसे साइड में कर लेते हैं क्योंकि ये इसको टच नहीं होना चाहिए, इससे शॉर्ट हो जाएगा और बॉक्स जो है वो बंद कर देगा आपको पीटीओ। को कट कर लेते हैं। तो अब सिर्फ ऐसे रहेगा, एक वायर इधर और बाकी अंदर ही रहेगी। और हम आप एक क्लिप ले लेते हैं लगा के। ये क्लिप है और इसके बाद आप इसको जो है तो जो ऊपर वाली कोटिंग आती है इसके नीचे डालना है, सही तरीके से डालें, शॉर्ट नहीं होना चाहिए। ये लग गया। वे एक्स्ट्रा वाला वायर जो है उसे कट कर लीजिए इतने में। और ये लग गई थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया हो। ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शनिवार